ये जो सामने डॉग्स हैं वो बहुत ज़्यादा खूंखार हैं, पूरे मोहल्ले में तहलका मचा। देखते हैं रॉबर्ट के सामने इनकी क्या हालत होती है। अभी रॉबर्ट भी अटैक पोजीशन में है, लेकिन अभी अटैक नहीं करेगा जब तक मैं नहीं कहूँगा। अभी मैं उसकी तरफ ले जा रहा हूँ, देखता हूँ क्या होता है। वो देखिए लगातार वो लोग बार कर रहे हैं। अभी रॉबर्ट अटैक कमांड का वेट कर रहा है, मतलब मैं जब तक बोलूँगा नहीं। देखिए कंट्रोलिंग देखिए इसकी, जा रहा है पास में, बस इस बात को सोच के कि जैसे ही अटैक कमांड बोलूँगा वैसे अटैक कर देगा।